अनिश जी, गांव में आपके बारे में बहुत सारे लोगों ने कहा कि आप बहुत अच्छे कलाकार हैं, कलाकारों का, एक्टर का आवाज निकालते हैं। जी, सबसे पहले तमाम हमारे गांव वाले बड़े प्यार करते हैं और इन्हीं की बदौलत आज हम यहाँ तक हैं। हालांकि गांव वाले बड़े भोले होते हैं और बड़े प्यार देते हैं, तो ये सब उनका प्यार है। हाँ, मैं इस लाइन में हूँ और मिमिक्री आर्टिस्ट मैंने बहुत पहले से मिमिक्री शुरू की है। उस वक्त भागलपुर में बहुत कम ऐसे लोग थे जो मिमिक्री करते थे और बहुत सारी आवाज़ें, हर तरह की आवाज़ें मैं करता हूँ और बहुत सारे शोज आप लोगों के आशीर्वाद से मैं कर रहा हूँ अभी। और कुछ है जो कि सबको पसंद आता है और तहे दिल से सब हमें प्यार करते हैं, गाँव से अंदर भी, गाँव के बाहर भी, जहाँ भी जाते हैं। आखिर आप में क्या खासियत है जो आपको लोग पसंद करते हैं, इतना प्यार देते हैं, बच्चे से लेकर बूढ़े तक? जी देखिए, अभी तत्काल मैं प्रोफेशनल स्टेज एंकर हूँ और मिमिक्री आर्टिस्ट हूँ। सबसे बड़ी बात है, जैसे जनरेशन चेंज हो रहा है तो जब मैं मंच पे रहता हूँ तो ये मैं पहले भाप लेता हूँ कि आज के युवा को, बुजुर्ग को क्या चाहिए। वैसे बहुत सारे मिमिक्री आर्टिस्ट होते हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे कलाकार हैं जिसकी आवाज अब धूमिल होती जा रही है। तो सबसे पहले मैंने, जब हमारी उम्र 9 साल थी सलमान जी, उस वक्त मैंने सबसे पहले आवाज निकाली थी। तो मैं चाहता हूँ आज आपके जेडीसी न्यूज के माध्यम से उसी से मैं शुरुआत करना चाहूंगा। तो सबसे पहले मैं हमारे दिवंगत अभिनेता राजकुमार जी, मैं उनकी आवाज निकाल रहा हूँ। जब इनकी फिल्म आई थी बड़े चर्चित हुए थे इनको डायलॉग, झीमल लाल टंडेल अरे भूल कैसे गए, हम आंखों से सुरमा नहीं चुराते, आंखें ही निकाल लेते हैं ताकि दोबारा सुरमा लगाने की जरूरत ही ना पड़े। अरे ना तो गोलियों की बौछार से और ना ही तलवार की धार से, ये बंदा डरता है सिर्फ परवरदिगार से। इंस्पेक्टर बाजीराव वागले, अरे प्रेनाथ गेंदा स्वामी, तुमने हमारा मामूली सा पीने वाला पाइप फेंका, तुझे हंस हुआ। काश तुमने हमारा रुमाल फेंक दिए होते तो जल कर राख हो जाते, प्रहलाद गेंदा स्वामी। और जब पुराने एक्टरों की बात चली है सलमान जी, तो अभी तो एक्टर बहुत सारे हैं, लेकिन पुराने फिल्मों की बातें होती थी कि हमारे बिहारी बाबू बिहार में है, मैं चाहूंगा कि बिहारी बाबू को भी याद कर लिया जाए। तो शत्रुघ्न सिन्हा जी अपने जमाने के बड़े चर्चित अभिनेता थे और ये पुराने फिल्मों में पहुंच जाते थे धमकियां देने। अब देखिए, एक बूढ़ी औरत बैठी हुई है और शत्रुघ्न सिन्हा जी पहुंच गए अपने अंदाज में, पूछ रहे हैं बूढ़ी से, माँ जी, माँ जी। हाँ बेटा, क्या हुआ? श्याम कहाँ है? श्याम दवाई लाने बाजार गया है। श्याम आज तो बोल देना चैनो आया था, बड़ी गर्मी है, खून में तो बेशक आ जाए जंग मैदान में। आइंदा अगर मेरे किसी भी लड़के को हाथ लगाया तो उसका मोहल्ले का मोहल्ला उड़ा कर राख कर दूंगा। जले को आग कहते हैं, बुझे को राख कहते हैं और बारूद से जो पैदा होता है उसे विश्वनाथ कहते हैं। खामोश। कलाकारी में अनीश कुमार शर्मा भी कहते हैं। जी जी बिल्कुल, अनीश कुमार शर्मा भी कहते हैं। देखिए, मैं मिमिक्री तो बहुत सारी है, आपके पास भी समय बड़ा कीमती आपने निकाला और हमारे पास आए। अच्छा अनीश जी, अगर शत्रुघ्न सिन्हा अपने बिहारी भाषा में, अंगिका भाषा में अगर किन्हीं को बुलाते हैं या कुछ बोलते हैं तो वो किस अंदाज में बोलेंगे, हमारे दर्शक को बताएं। बड़ा अच्छा चीज पूछा आपने सलमान जी। मैं सोशल मीडिया पे जब होता हूँ तो बहुत सारे लोगों की इच्छा होती है लोकल भाषा में बात कैसे करते होंगे। तो चलिए मैं बिहारी बाबू के अंदाज में शुरू करते हैं। बिहारी बाबू आए हैं हमारे यहाँ। नमस्कार, तोर हमरा कन आयल है, हमरा बड़ा अच्छा लगलो। तोरो बड़ा हटी का स्वागत छो हमरा भागलपुर में। हालांकि हम बहुत सारा फिल्म बने लियो, बहुत सारा काम कर लियो, आजकल के लोगों के हमें न बतवे पारबो। और यहीं पर देखिए, अगर मिथुन दा भी अगर आ जाते अंगिका भाषा में, तोर के दिमाग खराब भागलो कीड़ा, जैसी पाट मारबो ने ऊपर से नीचा के हड्डी 206 चले 212 बना देबो। बात समझला कि नहीं समझला? मुंह से लागे छो कि समझी गेला है। चल चुप रहो। हम चाहते हैं अपने दर्शक से वो अगर यूट्यूब पे और फेसबुक पे या इंस्टाग्राम पे इस कार्यक्रम को देख रहे हैं, कोई भी काम हो छोड़ के नहीं जाए। क्या क्या आर्ट एक्टर है आपके अंदर, हमारे दर्शक को दिखाने का कोशिश करें। बिल्कुल, वैसे तो बहुत सारे कलाकार हैं, बहुत सारे आवाज हैं, लेकिन मैं चाहता हूं कि कुछ आज के जनसन भी कुछ समझें। तो मैं बात कर रहा था, बहुत सारे ऐसे कलाकार हैं जो धूमिल होते जा रहे हैं सलमान जी। आप मिमिक्री तो बहुत सारे, लेकिन कुछ मिमिक्री ऐसे हैं जिनकी आवाज आप सुनेंगे तो उनके डायलॉग आपको याद आएंगे, आपको लगेगा कि मैंने
मैंने उनको देखा है। तो मैं बात करता हूँ कुछ ऐसे लोगों की जो रेयर मिमिक्री आप बोल सकते हैं, जिनकी बहुत कम सुनने को मिलेगी आपको। आपने फिल्म देखा होगा शोले, उसमें एक बड़े नाम थे A.K. हैंगल साहब, उनका बड़ा खास अंदाज था, आपने गौर किया होगा। उनके डायलॉग से आप पहचान जाएंगे, उनका बोलने का अंदाज था। क्या हुआ मेरे बेटे को, कोई कुछ बोलता क्यों नहीं, जमीन कहाँ गई आसमान निकल गया, अरे तुम लोग ऐसे क्यों बोल रहे हो, मेरा बेटा गया है लेकिन मैं तैयार हूँ बुराइयों से लड़ने के लिए। ये के हैंगल साहब थे। और इन्हीं के जैसे की आवाज थी ओम प्रकाश साहब, ये भी बड़े निराले कलाकार थे, इनका भी बोलने का अंदाज बड़ा निराला था। भैया कृपया भगवान की राजवंती भागवंती मुझे बचा लो, अरे मैं जानता हूँ मैं कूदूंगा तुम लोग जाए छोड़ देंगे, अरे बाप रे बाप मैं उम्र में तुमसे कम से कम 10 साल का बड़ा हूँ, अरे बाप रे बाप राजवंती मुझे माफ कर दो भैया। चलिए और भी जानते हैं कि इनके अंदर कौन कौन कलाकार छुपे हुए हैं। देखिए कलाकार हमारे पास बहुत सारे हैं, लेकिन मैं अब कुछ लीक से हटके आपको सुनाऊंगा। जैसे मान लीजिए कि कुछ नेचुरल चीजें होती है जिनकी आवाज आप जल्दी किसी के मुंह से नहीं सुनिएगा। किसी बगीचा, जब आप बसंत की ऋतु आती है और जब आप बगीचा जाते हैं तो बड़ा सुहाना मौसम होता है। प्रकृति एक ऐसी चीज होती है जिसके बीच आप रहते हैं तो सबसे बड़ी दवा होती है वो। जब आप जाते हैं बगीचे तो एक बड़ी मीठी सी आवाज आती है, और जब कोई सुंदरी पायल या घुंघरू पहनकर आती है बड़ी मीठा ध्वनि में, उसकी जब आवाज आती है स्वर ध्वनि के साथ, वो कौन फरमाइएगा? घुंघरू की सर। और ये सब संगीत हुई फ्लाइट जब लैंड होती है, एरोप्लेन, वो जब आप मान लीजिए हवाई जहाज लैंड हो रही है, गौर फरमाइए। फ्लाइट से हमारे लोकप्रिय नेता श्री लालू प्रसाद यादव जी उतरते हैं, उनका भाषण शुरू होता है। पूरे बिहार में हमने घोषणा किया था, ये देखिए ये सब जो बचवा है न, अरे हम गरीबों के मसीहा कहे जाते हैं, और आगे इलेक्शन है तो हम तमाम जनता से करना चाहेंगे कि ज्यादा से ज्यादा आप हमें देखें, शेयर करें। बक बुर्बक मारेंगे लोल पे, चढ़ जाएगा पोल पे, समझ आ रहा है नो? ए बचवा सलमान जी। और एक डायलॉग मैं सुनाना चाहूँ, वैसे अमिताभ बच्चन की हर कलाकार की बहुत सारी कैटेगरी होती है सलमान जी। जब आप इसमें आप समय किसी चीज में बिताइएगा, मैंने बहुत शोध किया है मिमिक्री में। अमिताभ जी जब नए नए आए थे, जब उनकी आवाज अलग थी, उस वक्त एक बड़े हमेशा पुलिस कमिश्नर का रोल करते थे, उनकी आवाज कुछ ऐसी थी। एक कलाकार, विजय तुम्हारे लिए बहुत बुरी खबर है विजय। अरे बहादुर भैया, मुंबई की सारी पुलिस हमें ढूंढ रही है, इससे बड़ी खबर क्या हो सकती है। और उन्हीं की फिल्म अग्निपथ में उनका बड़ा, मैं 2 लाइन का डायलॉग सुनाऊंगा आपको। उनका जब परिचय पूछा जाता है अग्निपथ में, निराला अंदाज, मैं चाहूंगा थोड़ा माइक पे ध्यान रखिएगा। मैं अमिताभ जी मेरे अंदर आ रहे हैं। आप देख सकते हैं कि अमिताभ बच्चन इनके अंदर आ चुके हैं, कैरेक्टर में डूब चुके हैं अनीश जी। अमिताभ बच्चन जी बैठे हुए हैं कांचा चीना के पास। अच्छा, तो हम डायलॉग ले लेते हैं। किस लिए आए हैं अब थाना? नाम विजय दीनानाथ चौहान, बाप का नाम मास्टर विजय दीनानाथ चौहान, माँ का नाम सरोजनी, गांव मांडवा। अपन का साला रोज मौत के साथ अपॉइंटमेंट होता है, इंग्लिश बोलता है अपन, इंग्लिश। ये अमिताभ का था, अग्निपथ में बड़ा चर्चित हुआ था ये डायलॉग। और आप मिमिक्री सुने होंगे तो डैनी साहब की आवाज बहुत कम स्टारों से आप सुनेंगे। डैनी वही ने कराटे मन। जी, डैनी गोंजप्पा उनका नाम था पूरा। उनका एक घातक का बड़ा चर्चित डायलॉग है, मैं फोकस डैनी साहब पे डाल रहा हूँ, सनी देओल पे हल्का फोकस जाएगा। बहुत खुशी हुई तुम्हारी बहादुरी को देखकर, और तुम्हें भी खुशी होगी ये जानकर कि आज के बाद तुम मेरे लिए काम करोगे। ये मजदूर कहाता कहत्या लोहे को पिघलाकर उसका आकार बदल देता है। ये रोटी मेहनत से कमाई, खून पसीने की है, मुझे किसी के टकरे पे पल्ला की कोई जरूरत नहीं। तो क्या दौलत होगा, शोहरत होगा, रुतबा होगा, लोग
डरेंगे तुमसे, दुआएं मांगेंगे तुम्हारे लिए। डरा के लोगों को वो जीते हैं जिनकी हड्डियों में खून नहीं पानी भरा होता है। पापा वो देशद्रोही है, मैं उसे छोड़ूंगा नहीं, मैं उसे मार दूंगा। ये डायलॉग सुनने के बाद आपको ये महसूस तो जरूर हो गया होगा कि घातक का एक फाइटिंग सीन, एक डायलॉग सीन हम देख रहे हैं। और भी कुछ सुनाए। जी बिल्कुल। अब बच्चे हमारे सामने हैं तो बच्चों की भी फरमाइश, में जहाँ भी जाता हूँ शोज वगैरह में, बच्चे इनकी फरमाइश जरूर करते हैं सलमान जी। तो मैं बोलने जा रहा हूँ, नाम नहीं बोलूंगा, वो दर्शक खुद समझ जाएंगे। हमारे बड़ा चर्चित है, अभी हर बच्चे पसंद करते हैं। ओ खुशबू समोसे। अरे पतलू, खाली पेट में दिमाग की बत्ती नहीं जलती, तुम्हें दिमाग लगाओ। अरे मोटे, ये क्या कर रहे हो? तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है। ओहो, मेरे घर पेट में चूहे कूद रहे हैं। ओए ओए, अरे बॉक्सर भैया क्या? ओए मैं बॉक्सर भैया हूँ। ओए ओए ओए, अरे ओए ओए क्या कर रहे? उई, हमको ओए ओए करने का 2 साल का तजुर्बा है। ये मोटू पतलू की आवाज है। और उसमें अपने मोगली में एक हमारे शेर खान है, उनकी भी बड़ी फरमाइश होती है। मुझे कोई जल्दी नहीं है बरखुरदा, जब तक तुम हमारे नीचे नहीं आओगे तब तक मैं इसी तरह बैठा रहूंगा बरखुरदार। समझ रहे हो ला सलमान जी? जब मिमिक्री की बात चल रही है तो बहुत सारे फैंस हैं हमारे शाहरुख खान जी के, तो उनकी बात ना हो तो ये बेबाकी होगी, या अधूरी रह जाएगी। तो शाहरुख जी की मिमिक्री की अगर बात करें सलमान जी, तो शाहरुख जब इंडस्ट्री में आए थे तो वो थोड़ा थोड़ा हकलाते थे, तो उस वक्त इनका बोलने का अंदाज अलग था। और आपने गौर फरमाया होगा, जब इनका इंडस्ट्री में समय बीतता गया, इनका बोलने का अंदाज भी अलग होता चला गया। जब ये इंडस्ट्री में आए थे उस वक्त एक फिल्म डर हिट हुई थी, उस वक्त इनका बोलने का अंदाज कुछ ऐसा था, गौर कीजिएगा। दरवाजा खोलो किरण, मैं तुम्हारे बिना खो जाऊंगा, मर जाऊंगा यार। किरण, मैं तुम्हारी मेरी बात समझा करो किरण। और जब समय बीतता गया, जब इनकी फिल्म आई देवदास, देवदास में इनका बोलने का अंदाज थोड़ा अलग हो गया। तो देखिए अब देवदास में तो दिलीप कुमार की भी आई थी। दिलीप कुमार जी लीजेंड अभिनेता थे और शाहरुख जी भी अभी अलग जनरेशन के एक्टर हैं। दोनों के स्थान पे एक अलग ख्यातियां हैं। वो कोई दिलीप जी की भी कोई तुलना नहीं है, शाहरुख जी की भी कोई तुलना नहीं है। अब दिलीप जी की बात चली है तो एक लाइन दिलीप जी की भी हो जाए। मधु जाने कहाँ चली गई मेरी मधु? क्यों आती है बार बार होली, छुड़ा कर ले जाती है मेरी मधु से। ए मधु, ए भाई, ना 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 मेरी बेटी, ना ना रोना ना मेरे भाई, ए भाई। ये दिलीप जी थे। तो नहीं, दोनों की सानी नहीं है। दिलीप जी अपने समय के बड़े बेहतरीन अभिनेता थे, शाहरुख जी अपने समय के बड़े बेहतरीन अभिनेता हैं। तो मैं शाहरुख जी की बात कर रहा था सलमान जी, तो देवदास फिल्म के, जो आपने बड़ा अच्छा सवाल किया। तो जब देवदास में बड़ा इमोशनल सीन है शाहरुख जी का, गौर कीजिएगा, उनसे पूछा जाता है कि शराब क्यों पी रहे हो, बर्दाश्त नहीं होगा। कौन गंबक बर्दाश्त करने के लिए पीता है चंद्रमुखी? कौन गंबक बर्दाश्त करने के लिए पीता है? अरे मैं तो बेदा हूं कि जी सको यहाँ बैठ सको, तुम्हें बर्दाश्त कर सको। नहीं नहीं नहीं, मैं यहाँ कभी नहीं आऊंगा। देवदास मुखर्जी कभी नहीं आएगा, नहीं आएगा। एक बार आऊंगा, एक बार आऊंगा। जब जब बारों की याद आएगी मैं आऊंगा, जब जब अपने को दोस्त पाऊंगा मैं आऊंगा। यहाँ नहीं आऊंगा और कहाँ जाऊंगा? गिर गए मत लगाना, मुझे नफरत करता हूं मैं तुमसे शोरत से। चुन्नी बाबू, दिल के जख्मों को लोग घाव कहते हैं तो तकलीफ नहीं होती चुन्नी बाबू। अरे तकलीफ तो तब होती है जब बाबा कहते हैं। और जब फिल्म आई डॉन, अब डॉन में इनका अंदाज अलग हो गया। डॉन में गौर कीजिएगा। डॉन का इंतजार तो दुनिया की 11 मुल्कों की पुलिस कर रही है, लेकिन एक बात कान खोल कर सुन लो कि डॉन को पकड़ना मुश्किल नहीं बल्कि नामुमकिन। रोमा रोमा रोमा, मैं दुनिया का सबसे बड़ा आदमी बनना चाहता हूँ, मुझे जंगली बिल्ली पसंद है। डॉन। जैसा कि हम जानते हैं कि आप प्राण के अच्छा बोलते हैं, प्राण के बारे में। प्राण जी के बारे में क्या बताएं? अगर आपने पूछा है तो मैं बताना चाहता हूँ बरखुरदार, प्राण साहब एक बड़े ही बेहतरीन अभिनेता हुआ करते थे।
ये हमारे प्राण साहब थे। आग बड़ा सुंदर एक वाकया है कि हमारे मैं कुछ लीक से हट के अब आवाज सुनाना चाहूंगा आपको एक दो और। जैसे कि बहुत सारे लोग बाइक चलाते हैं, हमारे दर्शक जो देख रहे हैं, जब साइलेंसर फट जाता है उसकी भी एक अलग आवाज होती है। अगर साइलेंसर फट जाता है बाइक की, तो हमारे एक मित्र थे, उन्होंने गाड़ी खरीदी और 6 महीने के बाद उसका साइलेंसर फट गया। अब वो मारते थे स्टार्ट भागलपुर में, पता चलता था नाथनगर में कि वो आ रहे हैं। अब देखिए उनकी गाड़ी की आवाज कैसी होती थी। अब वो गाड़ी में स्टार्ट मार रहे हैं हमारे भाई साहब, पता चला कि वो आ रहे हैं। तो लोग परेशान हो गए जब उनको काफी कमेंट सुनने को मिला, भाई कौन सा गाड़ी रखे हो या बाबा वाला भोपू रखे हो, पता नहीं, समझ में नहीं आ रहा। तो वो बेइज्जत हो गए, उन्होंने गाड़ी बेच दी, दूसरी गाड़ी खरीदी उन्होंने, ओमनी मारुति भान, दिल्ली से मंगवाया उन्होंने और उसका दाम था 30,000। सेकेंड हैंड गाड़ी थी, लाने में खर्चा हुआ 1,55,000। अब भाड़ा भी तो देना है। वो 30,000 रुपया भी उसमें इंक्लूड है क्या? जी नहीं, वो अलग से है, वो पार्ट वाइज लाए। जी जी, मतलब 1,85,000 रुपया उसका रेट हो गया। बिल्कुल। अब वो घर लाए, जैसे ही घर लाए उसमें सेल्फ स्टार्ट प्रॉब्लम हो गया। अब देखिए वो चाबी घुमा रहे हैं लेकिन स्टार्ट नहीं हो रहा। अबे धकेल, आखिर धकेल धकेल कर उसको स्टार्ट ले गए। ये आजकल देखिए ऑटो का जमाना खत्म हो गया, अब टोटो का जमाना आ गया। कुछ दिन के बाद पता चलेगा आप फोटो पे भी यात्रा कर सकते हैं। तो खैर रोड वैसी नहीं रहती, बहुत कम रोड रहती है। ऑटो का भी एक अलग तजुर्बा रहता है। ऑटो अब आप चलाते हैं तो 1 नंबर गियर पे क्या होता है, 2 नंबर पे गियर पे वो कैसे स्पीड पकड़ता है, अगर वो कीचड़ में फंस गए तो कैसे स्पीड पकड़ता है, ये भी अलग अलग बातें हैं। तो मैं शॉर्टकट में बता देता हूँ आपको। ऑटो से आप यात्रा, हम लोग कर रहे थे, कहीं जा रहे थे तो ऑटो से मुखातिब हो गए एक बार। तो ऑटो रोड काफी सड़क खराब थी। अब ऑटो अपने अंदाज में, ऑटो का ड्राइवर जैसे बैठा हुआ है, लग रहा है कि सिर्फ माचिस का डब्बा पे आप बैठे हुए हैं। और मैं ऑटो की बात, टोटो की नहीं कर रहा हूं, मैं ऑटो की बात, पुरानी ऑटो। और जब कीचड़ में फंस जाता है तो वो कैसे 1 नंबर से 2 नंबर गियर लगाने में परेशानी होती है। अब जा रहे ऑटो, आखिर वो चले गए। और बहुत पहले पुरानी चीजें लोग स्मृति से ढलती जा रही है। बहुत पहले अगर आप भी सुनेंगे तो आप भी इसकी आवाज, आपके भी मोहल्ले में आज से 15 साल पहले वो आवाज सुनते होंगे आप भी। एक मील होता था पहले, मिल का नाम बताइए। जी, आटा चक्की। तो डिजिटल जमाना है, हर हाथ में मोबाइल है। कहते भी हर समंदर पे साहिल नहीं होता, हर जहाज पे मिसाइल नहीं होता। अगर भारत में धीरू भाई अंबानी नहीं होते तो हम जैसे फोकट बच्चे के हाथ में मोबाइल नहीं होता। वो भी जियो का। वो भी जियो का। तो वो मील की आवाज जो होती थी, अगल बगल के 4 मोहल्ले वाले लोग सुन लेते थे। चलो मिल स्टार्ट हो गया, अब गेहूं लेके चलते हैं। तो उसकी आवाज कुछ ऐसी होती थी। स्टार्ट जब होती थी, अब स्टार्ट में आप डीजल डाल भी सकते थे, डीजल निकाल भी सकते थे। अब जब बंद होता था तो उसका भी एक अपना अंदाज था। अब देखिए वो स्टार्ट हो रहा है मील, अब डीजल खत्म हो रहा है धीरे धीरे। पुराने जमाने में मोबाइल आ गया, पहले का फोन भी अलग होता था, उसकी आवाज कुछ ऐसी होती थी। ये फोन आप कैसा लग रहा है ये कार्यक्रम, आप कमेंट करके जरूर बताएं। अनीश कुमार शर्मा की कॉमेडी और मिमिक्री कपिल शर्मा के बराबर है या ऊपर है या नीचे है, ये जरूर लिखे, क्योंकि अपने बिहार के बहुत सारे प्रतिभा है जो दबे हुए हैं, उनको सहयोग आप लोग का चाहिए, अपने बिहार का चाहिए। क्योंकि अपने बिहार में भी बहुत सारे आर्टिस्ट ऐसे हैं जो दबे हुए हैं, उनको दिखाया नहीं जाता है। और हम अपने न्यूज के माध्यम से दिखाना चाहते हैं कि अपने बिहार के भागलपुर के गोपालपुर में कलाकार है, मिमिक्री आर्टिस्ट है। आइए फिर से उनके पास चलते हैं, उनसे बात करते हैं कि उनके अंदर क्या हुनर और बची हुई है। धन्यवाद। सबसे पहले मैं एक बार फिर से जेडीसी न्यूज का आपका तहे दिल से स्वागत करता हूं, क्योंकि आप लोग प्लेटफॉर्म दे रहे हैं तो ये अच्छी बात है। आजकल बहुत सारे टैलेंट हैं जो कि अभी भी संघर्ष कर रहे हैं। लोगों की दुआएं हैं कि मैं अब धीरे धीरे लोग प्यार देने लगे हैं, तो बड़े बड़े शोज वगैरह में करने लगा, बस वही प्यार है। जैसे कि आपने बताया कि बहुत बड़े बड़े शो कर रहे हैं, कहाँ कहाँ शो किए हैं उसके बारे में बताएं। जी, बिहार, झारखंड, बंगाल, दिल्ली, लुधियाना, पंजाब, इन सब जगहों में, बिहार कई जगहों पे मैं जा चुका हूँ। तो वहाँ भी बड़ा स्नेह और बड़ा प्यार मिलता है। अगर आप में खूबी है, टैलेंट है तो लोग प्यार देते हैं। और लोग आप में तो टैलेंट कूट कूट के भरा हुआ है। यहाँ के ग्रामीण
लोगों ने भी बताया। ये हम नहीं, ये दर्शक बताएंगे आपका ये कार्यक्रम देखने के बाद। मैं चाहता हूँ दर्शक से कि जरूर कमेंट करें कि इसमें कलाकारी कुट कुट के है या फुट फुट के है। जी बिल्कुल, और वही, क्योंकि परिपूर्ण कुछ भी नहीं है इस दुनिया में, और कला तो बिल्कुल नहीं, कोशिश कर रहे हैं। अब मैं चाहूंगा कि आपको कुछ जाते जाते कुछ और आवाजें मैं सुना दूं आपको। सबसे एक हमारे बड़े चर्चित अभिनेता हैं गुलशन ग्रोवर साहब जी, लोग पसंद करते हैं। मैं जहाँ भी जाता हूँ तो इनकी आवाज की लोग डिमांड करते हैं, तो मैं चाहता हूँ कि हमारे जेडीसी न्यूज के दर्शक भी इसे सुने और आनंद लें। छप्पनपुरी नाम है मेरा, वो जिंदगी का असली मजा खट्टे में है। वो तू भी तो जंगल में सपड़ा के साथ गाना गावे। अब है ना बात में नमक, बुझे हुए कारतूस हो तुम सुमेर यादव। राजा और रुद्र एक दिन मार देंगे तुम्हें, और वो दिन कौन सा होगा ये मैं तय करूंगा। अब है ना बात में नमक। ये गुलशन ग्रोवर साहब थे। सपना जी के बारे में क्या बोलना चाहते हैं? सपना जी नाराज होगी ये डायलॉग सुन के? तो सपना जी नाराज कैसे होंगी, वो तो सोने के बाद आती है, जगने से पहले चली जाती है तो वो नाराज क्या होगी। जी जी, सपना तो सपना ही रहे तो मजा है, क्योंकि सपना अगर हकीकत बन जाएगी तो लोग सपना देखेंगे क्यों। अगर आप सपने नहीं देखते हैं तो फिर हकीकत में उसको तब्दील कैसे करेंगे? आप सपने देखें। आज के युवा को मैं कहना चाहूंगा, हमें भी बहुत सारी अवहेलना झेलने को मिली, लेकिन आप सपने देखेंगे नहीं तो साकार कैसे करेंगे? मैं एक बात कहना चाहता हूँ कि मेरा भी सपना था कि मैं आपका इंटरव्यू करूं। आज वो सौभाग्य प्राप्त हुआ है जेडीसी न्यूज के द्वारा। मेरे लिए गर्व की बात है कि मैं अनिश कुमार शर्मा का इंटरव्यू कर रहा हूं। आप जेडीसी न्यूज की टीम और आप सलमान जी आए यहाँ पर। मैं बहुत, हमारा गांव बड़ा प्यारा गांव है, वो तो देखने से यहाँ के लोगों का प्यार आपके प्रति हम देख चुके हैं। और जेडीसी न्यूज को भी मैं ये कहना चाहूंगा कि बहुत बहुत धन्यवाद। और तमाम जो देखते हैं और जो नहीं भी देख पा रहे हैं तो आप इसे सब्सक्राइब करें। मैं जाते जाते एक बात एक्टर के अंदाज में कहना चाहूंगा, तो अमरीश पुरी जी की, इनका हंसने का अंदाज बड़ा निराला था। आपने गौर किया होगा तो गौर फरमाइएगा। लाले, अरे भाई यहाँ तो सभी दिल जले हैं। और ये थे अमरीश साहब जी। बातें बहुत सारी होगी, बहुत सारी आवाजें और भी है, तो अगले बार फिर हम दर्शकों से मिलेंगे। लेकिन जाते जाते मैं चाहूंगा कि जेडीसी न्यूज को भी आप जो हमारे दर्शक देख रहे हैं, मैं एक अंदाज में कहना चाहूंगा, खुशबू। और तमाम दर्शकों से मैं चाहूंगा कि कम से कम जेडीसी न्यूज को सब्सक्राइब करें, देखें। सलमान जी आपका भी धन्यवाद। अरे पतलू, अली जी भी वहां पर है जो कैमरा लेकर खड़े हैं, उनको भी बहुत बहुत धन्यवाद। क्या बात है, क्या बात है। हाँ सलमान जी, आप हमारे यहाँ आए, हमको बहुत अच्छा लगा। और अली जी, मैं कहना चाहूँगा तमाम दर्शकों से कि जेडीसी न्यूज़ को देखें, सब्सक्राइब करें, फॉलो करें। जो भी चलता है यूट्यूब, इंस्टाग्राम और फेसबुक, उसे देखें, फॉलो करें, और ताकि हमारे जैसे कलाकारों को आगे बढ़ने में मदद मिले। हाँ, और इसी के साथ आप अगर कहेंगे तो मैं विदा भी चाहूँगा। बहुत बहुत धन्यवाद। जैसा कि आप देख रहे थे कि अभी हम नौगछिया के गोपालपुर के अनिश कुमार शर्मा के घर पर उनसे बात कर रहे थे। उनसे बहुत सारे एक्टर की आवाज सुनी। हमें उम्मीद है कि ये कार्यक्रम आपको बहुत मन खुश कर दिया होगा। आप अगर ये इस कार्यक्रम को फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करें, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं सलमान अनवर, कैमरामैन अली के साथ जेडीसी न्यूज भागलपुर। धन्यवाद।